नागरिकता संशोधन बिल अब कानून का शक्ल ले चुका है। इसको लेकर जहां हर तरफ विरोध प्रदर्शन जारी है, वहीं उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ में जामेतू रसाद के छात्रों ने सिवली नेशनल पीजी कॉलेज के बाहर सड़क पर उतरकर जोरदार विरोध प्रदर्शन किया है। छात्रों के हाथों में हिंदू मुस्लिम एकता जिंदाबाद का बैनर दिखा। साथ ही छात्रों ने हाथों पर काली पट्टी बांधकर नागरिकता संशोधन बिल का विरोध किया। इसके बाद छात्रों ने जुलूस प्रदर्शन कर प्रशासनिक अधिकारियों को ज्ञापन सौंपा। इस दौरान जिला प्रशासन द्वारा मस्जिदों व संवेदनशील जगहों पर कड़ी सुरक्षा की व्यवस्था की गई थी। ये जुलूस जामेतू रसाद मदरसे से निकलकर शहर के पहाड़पुर स्थित सिवली नेशनल पीजी कॉलेज के पास समाप्त हुआ। विपक्षी दल के नेता भी इस विरोध प्रदर्शन में हिस्सा लिए और बसपा से विधायक शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि यहाँ सिर्फ मुसलमान ही विरोध नहीं कर रहा है, बल्कि जिले का हर हिंदू भाई भी आज इसके खिलाफ लड़ रहा है और प्रदर्शन कर रहा है। सरकार को चेताते हुए बताया कि यह देश कई सारी कुर्बानियों से बना हुआ है। विरोध करते हैं, करते रहेंगे और जब तक ये बिल वापस नहीं आ जाएगा हम लोग मिलकर के विरोध करते रहेंगे। और ये कोई खाली मुसलमान विरोध नहीं कर रहा है, यहाँ हवलदार भाई खड़े हुए हैं, यहाँ रामदर्शन भाई खड़े हुए हैं। इस जिले का हर हिंदू भाई आज इसके खिलाफ लड़ रहा है सड़क पे उतर करके। हम शासन को, माननीय प्रधानमंत्री जी को अपनी बात को पहुँचाना चाहते हैं और होम मिनिस्टर साहब को अभी भी वक्त है, समझ जाइए ये देश बहुत कुर्बानी से बना है। इसके स्ट्रक्चर को, इसकी भाईचारा को मत खत्म कीजिए, क्योंकि ऐसा करके आप अपनी भी गरिमा गिरा रहे हैं। पूरे दुनिया में आज हमारी जग हसाई हो रही है कि भारत में हो क्या रहा है। अब ये हवलदार भाई भी हैं, हम लोग अपना आंदोलन शांतिपूर्ण तरीके से हर इंटरवल पे करते रहें। जो कल पे जरूरत होगी यहाँ होगी, प्रदेश में, देश के किसी कोने में होगी, हम लोग रुकने वाले नहीं। ये लड़ाई जब तक ये वापस नहीं होगा तब तक हमारी आखिरी सांसों तक ये चलेगी। जो पुलिसिया उत्पीड़न कल जामिया में हुआ, एमए में हुआ, निंदा करते हैं। जनता पार्टी की सरकार, चाहे देश की सरकार हो चाहे प्रदेश की सरकार, दोनों हर मोर्चे पर फेल हो चुके हैं। देश में पूंजीपतियों का राज कायम हो गया है। पूंजीपतियों के टैक्स जो है, पूंजीपतियों ने जो पैसा लिया कर्ज में, वो सारे माफ कर दिए जा रहे हैं। देश कंगाली के कगार पर खड़ा है और आज भय, भूख, भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है। इसको नज़रअंदाज करने के लिए भारतीय जनता पार्टी समय समय पर यह देश में नफरत का वातावरण, भाईचारा को खत्म करने का वातावरण, जात जात के बीच में लड़ने का काम यह भारतीय जनता पार्टी कर रही है। यह हिटलरशाही है, तानाशाही है और निश्चित तौर पर ये पूरे देश की जनता इसका विरोध कर रही है। लेकिन इस देश में दो ऐसे लोग गुजरात से आए हुए हैं जो देश को बर्बाद करना चाहते हैं। इस देश में और भारतीय जनता पार्टी की सरकारें रही, लेकिन इस तरह का कभी आचरण ऐसा नहीं हुआ कि देश में नफरत का वातावरण पैदा करें, देश में आपसी बात को पैदा करके लड़ाने का काम करें। इस नाते हम इस बिल का, नागरिकता बिल का, कैब का हम लोग विरोध करते हैं, पुरजोर विरोध करते हैं। जामेतू रसाद उसके कुछ स्टूडेंट थे जो कैब और एनआरसी को लेके अपना विरोध प्रदर्शन और ज्ञापन दे रहे थे, तो उनके साथ काफ़ी संख्या में स्टूडेंट थे। उन्होंने अपना एक जुलूस मार्च निकाला और ज्ञापन सौंपा। ये कैब के विरोध में अपना एक ज्ञापन दिया गया जो जमात रसाद से शुरू होकर उनका सिवली कॉलेज था और फिर पहाड़पुर चौकी तक उनके द्वारा ज्ञापन दिया गया। ज्ञापन प्रशासन द्वारा लिया गया और संबंधित को प्रेषित कर दिया गया।